सुबह का सूरज उगता खेत में सभी जानवर सोए हैं। हर सुबह मुर्गा खेत में सबको उठाता था कुकड़ू को। मुर्गा छत पर खड़ा होकर जोर से बांग देता है। मुर्गा एक दिन जम्हाई ले रहा है, आंखें मली जा रही हैं। एक दिन मुर्गा बोला, अब रोज रोज बांग देने से गला बैठ गया है। तभी मुर्गा इंसान के घर के पास अलार्म घड़ी देखता है। उसने सोचा अगर घड़ी सबको जगा सकती है तो मैं क्यों नहीं सोऊं। मुर्गा अलार्म सेट करता है और आराम से सो जाता है। सुबह हो गई, अलार्म नहीं बजा। सारे जानवर अब भी सो रहे हैं। गाय, कुत्ता, बकरी सब खर्राटे ले रहे हैं। अलार्म ने धोखा दे दिया, पूरा खेत सोया रह गया। किसान चिल्लाता है, अरे मुर्गे, तूने आज बांग क्यों नहीं दी। मुर्गा डर के मारे भागता है और जोर से कुकड़ू कू देता है। और उस दिन से मुर्गा फिर कभी छुट्टी पर नहीं गया।